तो ये ब्लॉग अगर मेरी मम्मी तक पहुंच गया तो मैं उनसे एक ही बात कहना चाहूँगा। देखिए, मैं बहुत धीमी बाइक चलाता हूँ, बहुत सेफ्टी के साथ बाइक चलाता हूँ। बाकी लड़के भले ही मेरे साथ रेसिंग करने की कोशिश करें, लेकिन मैं उन पे ध्यान नहीं देता। मैं अपना फोकस एक ही जगह पे रखता हूँ कि मैं धीमे चलाऊँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं इतनी धीमी चला रहा हूँ कि मुझे एक साइकिल भी ओवरटेक कर सकता है।